नमस्कार दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे न्यू रोटेशन स्वीपर रिफिल हाउस ऑटोमेटिक वैक्यूम क्लीनर। ओके, अमेजोन से आया है। इस प्रोडक्ट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे। वो लिंक क्लिक करके इस प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हो। ये प्रोडक्ट आया है, देखिए फ्रेंड्स। ओके, अभी इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे। ओके, बहुत बढ़िया है। ओके, हम देखेंगे। देखिए, अमेजन बहुत अच्छा पैक करता है। फिर देखिए, दोस्तों। ओके, अभी हम इसको साइड में रखता हूँ। देखिए क्या क्या मिलेगा। इधर में है कटिंग है। ओके, देखिए देखिए दोस्तों, बुक बस है और इसको ऑन ऑफ का स्विच इलेक्ट्रॉनिक्स है। ओके, देखिए, और इसका बैटरी है, इसको चार्ज करना पड़ता है। देखिए, ये होल्डिंग है। ओके, स्टिक है और ये मेन प्रोडक्ट है। देखिए दोस्त, ओके, और यही बहुत इस प्लग को दोस्तों, देखिए इस प्लग को इधर में कनेक्ट करना पड़ता है। इस प्लग को। दोस्तों देखिए, लॉक हो जाने के बाद इसको प्लग में इन करोगे तो इसका चार्ज हो जाएगा। ओके, इधर में तो हो गया। फिर इसको कहाँ पर डालना पड़ेगा? यहाँ पे है ना, यहाँ पे। ओ देखिए, हो गया। ओके, लंबा सा स्टिक हो गया। फिर दोस्तों देखिए, इसको इधर में कनेक्ट करना पड़ेगा। देखिए, हो गया। फिर इसका जो मेन है, जो बैटरी है, इसको देखिए दोस्त, इसको हम देखिए लॉक हो गया। इसको से हो जाएगा। देखिए यहाँ पर तो ब्रश है। ब्रश को आप कैसे क्लीन करोगे? इसको ये ऐसे लॉक को ओपन होता है। ओके फ्रेंड, तो ये मेरा छोटा सा अनबॉक्सिंग था। प्रोडक्ट का हम डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे। वो लिंक क्लिक करके आप परचेस कर सकते हो। हम हर रोज़ नया इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट हम इधर में लेके आते हैं फ्रेंड्स। मेरा वीडियो अच्छा लगने से इसको लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर देना। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैव ए नाइस डे।